ये एंटॉक रेस एडिशन है, देख सकते हैं। और इसका एक बार साउंड आप लोग सुन लीजिए। तो ये फिर से कॉमन प्रॉब्लम है, इसको आज सॉल्व करेंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए पूरा जो पैनल है उसको खोलना पड़ेगा। हम एक एक करके पूरा साइलेंसर वगैरह सब हम लोगों ने खोल लिया है। ये देख सकते हैं एग्जॉस्ट भी निकल गया, अभी फैन का कवर भी निकल गया, और अभी फैन को भी खोलेंगे। उसके बाद क्लास सेट जो है उसको भी खोलेंगे, और फैन भी खोल गया। देखिए अभी मैग्नेट को खोलेंगे, और मैग्नेट का ऊपर का जो कवर है उसको भी खोलेंगे। और ये है मैग्नेट पुलर, जिसके ज़रिए आप लोग मैग्नेट को आसानी से खोल सकते हैं। तो उसको भी हम लोगों ने खोल लिया है, मैग्नेट को देख सकते हैं। और ऐसे पकड़ बनाएंगे ताकि मैग्नेट जो है आसानी से खुल जाए। देखिए मैग्नेट भी खुल गया, और ये है आपका कॉइल रहते हैं, और इंजन ऑयल भी ड्रेन कर दिया। अभी देख सकते हैं पूरा खोल दिया, और बोल्ट देख सकते हैं एकदम ही लूज़ है। तो उसको हम लोग अभी टाइट करेंगे, उसके बाद सेकेंड पार्ट आएगा।